लंबू आज सोने की रिंग से चमेली को प्रपोज करता है, जिससे चमेली बहुत खुश होती है और अपना हाथ आगे बढ़ा देती है। और जैसे ही लंबू रिंग पहना रहा था तभी एक बड़ी सी कार में से बॉक्सर बाहर निकलकर चमेली को चाबी दिखाता है और अपने पास बुलाता है, जिसको लंबू गुस्सा होता है और ये चमेली भी। लेकिन तभी बॉक्सर जेब से पैसे निकालकर चमेली को दिखाता है, जिसको देखकर तो चमेली का जाने का मन होता है, लेकिन लंबू रोक देता है। और जब इतने से भी कुछ नहीं होता तो बॉक्सर अपनी शर्ट उतार कर नीचे बिछा देता है और आने को कहता है, जिससे तो चमेली अब लंबू को छोड़कर जाने लगती है। तभी आगे से लंबू आकर कार में जाने लगता है, जिससे अब बॉक्सर जो लंबू का हाल करता है उसे जानने से पहले प्लीज वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तो जब बॉक्सर चमेली को बुलाता है और लंबू जल्दी से कार में जाने लगता है, क्योंकि लंबू